अभी मैं खड़ा हूँ, ये है ट्रैक्टर नगर, ये है बुधनी में। और इधर है इंग्लैंड का मेसी का एक ट्रैक्टर जो बना था। ये ट्रैक्टर है, ये देश के प्रथम प्रधानमंत्री जो पंडित नेहरू थे उनको दिया गया था कि ये धरोहर के रूप में, और इधर रखा हुआ है। अब ये देखो, ये ट्रैक्टर था, ये जो पंडित नेहरू थे उनको दिया गया था, अब ये रखा है। ऐसे ही इधर बहुत सारे ट्रैक्टर हैं, ये अलग अलग बड़े, कोई बहुत ज़्यादा बड़े, छोटे,